ये फैमिली अपनी बेटी के कमरे को चेक करने के लिए एक प्रीस्ट को बुलाती है, क्योंकि होता यूँ था कि हर रात को उनकी बेटी के कमरे से बड़ी ही अजीबोगरीब आवाज़ें आती थी और कई बार तो ऐसा होता था कि वो सामान कुछ रखते थे रात में एक जगह पर, सुबह वो कहीं और ही पाया जाता था। तो इसी के मद्देनज़र उन्हें लगता है कुछ तो गड़बड़ है, वो एक प्रीस्ट को बुलाते हैं। प्रीस्ट आता है, उनकी बेटी का कमरा चेक करता है और पलंग के गद्दे के अंदर से उन्हें एक बहुत ही डरावनी चीज़ मिलती है, जो कि साफ इशारा कर रही थी यहाँ कोई काला जादू है। आप इस वीडियो को देखो। Alumbra no canal, güey. Algo fue, alumbra ahí. Allá en la cocina está mi teléfono. Con cuidado, con cuidado. Rápido, mira. Alumbra ahí, ahí. Habla, sigue rompiendo. Mira. Mire cómo está salpicado.